उत्तराखंड में मौसम विभाग ने एक बार फिर भारी बारिश का अलर्ट जारी किया है। मौसम विभाग की माने तो 11 से 13 अगस्त तक प्रदेश के कई जिलों में भारी बारिश हो सकती है। वहीं मौसम विभाग के निदेशक का कहना है कि अगले 72 घंटों में प्रदेश के 7 जिलों में भारी बारिश की संभावना है। हाँ देखिए, जो रेनफॉल एक्टिविटी है थोड़ी फिर से बढ़ेगी, खासकर 11, 12 और 13 तारीख की अगस्त की जो हमारी है उत्तराखंड में, इस दौरान ये 3 दिन जो है फिर से आप देखेंगे कि जो रेंज है लाइट से मॉडरेट करीब ज़्यादातर जगहों पे आपको देखने को मिलेगी, सभी जगहों पे देखने को मिलेगी। उसके साथ जो हैवी से वेरी हैवी रेंज है वो भी 11, 12, 13 के दौरान जो है आपको देखने को मिलेगी उत्तराखंड में। तो उस दौरान फिर से थोड़ा सतर्क रहने की ज़रूरत है। अगर मैं डिस्ट्रिक्ट की बात करूँ तो इसमें जो हैवी से वेरी हैवी रेन है कुमाऊं रीजन में आपका नैनीताल हो सकता है, या चंपावत है, पिथौरागढ़ है और उधम सिंह नगर, ये 3 से 4 डिस्ट्रिक्ट जो है ये मुख्यतः रहेंगे। मौसम विभाग के अनुसार देहरादून, टिहरी, पौड़ी, नैनीताल, पिथौरागढ़, चंपावत, यूएस नगर में भारी बारिश हो सकती है। वहीं प्रशासन ने मौसम विभाग के अलर्ट के बाद लोगों से सतर्क रहने की अपील की है। पंजाब केसरी टीवी के लिए देहरादून से कुलदीप रावत की रिपोर्ट।